अल्हमदिल्ल हर उबिलामीन सलसलम सदल्बय इवालमसलिन अम्माबाद फाऊदबिल्ल हिमिनशन बसमिल्ल हिरम सरकार नूर मुजस्सम शाह बनी यादम रसूल महतशम सल तसलम का इरशाद पाक है कि मुझ पर कसरत से दुरुद पाक पढ़ो बेशक तुम्हारा मुझ पर दुरुद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों के लिए मगफिरत है सलूल हबीब अलैहि वसल्लम एक क्लिप आजकल वायरल हो रहा है जिसमें यजीद के हक में बोला जा रहा है और यजीद को रामतुल्ल तह कहा जा रहा है और मादल्ला यजीद को तो अमीरुल अमीरमीन भी कहने के लिए तैयार हैं पता नहीं कैसे लोग हैं और मैं दुआ करता हूँ कि या जो यज़ीद को हक मानते हैं यजीद को सही मानते हैं उसको उसके बारे में अच्छे नज़रिये रखते हैं इनका हशर भी यजीद के साथ ही करना जहाँ यजीद को रखना इनको भी यजीद के इनके जो अमीर है उसके साथ ही रखना और हम इमाम अल मकाम इमाम पाक इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहि वसल्लम के जो नवासे हैं हम दुआ करते या अल्लाह हमें उनका साथ देना हमें उनकी ग़ुलामी हमें उनके जेर सा रखना मैं यजीद के कुछ कारनामे आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ उम्मीद है इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा यजीद रहमतुल्लाह रहमत ला काबिल है कि नहीं यजीद को है उसके बारे में अच्छे अलफा बोले बोलना मुनासिब है कि नहीं क्योंकि इंसान इंसान का किरदार इसका अमल ये एक तारफ़ का ज़रिया है अगर किरदार अच्छा हो तो उस शख़्स को मुआशरे में क़दर की निगाह से देखा जाता है और अगर किरदार बुरा हो तो मुआशरे में ऐसे शख्स कोई कोई इज़्ज़त नहीं होती तारीख़ में जहाँ ऐसी रोशन और ताबंदा हस्तियाँ गुजरी हैं जिनका नाम इलम फजल की अलामत और उनका ज़िक्र बायस बरकत है वहीं ऐसे बद किरदार और जफाकार लोग भी गुज़रे हैं जो इंसानियत के नाम पर बदनुमा धब्बा बन गए हैं तारीख़ का एक ऐसा ही वालम जाबिर फासिक, फाजिर, हुक्मरान यजीद पलीद भी गुजरा है ये वो बदनसीब शख्स है जिसकी पेशानी पर अहले बैत कराम और सहाबा कराम अरद्वान के बेगुना कत्ल का सिया दाग मौजूद है जिस पर हर जमाने में दुनिया इस्लाम मलामत करती रहेगी और क्या तक इसका नाम तहकीर के साथ लिया जाएगा जब भी उसके मजालिम उसके स्या करतूतों का तस्करा होता रहेगा तो रूह तड़प कर रह जाती है किरदार और अमल और हयासे आ रही यह शख्स गाने बाजे का दिलदादा कुत्ते पालने का शौकीन और शराब नोशी का चाहने वाला था अक्सर औकात इसके यहां शराब की नापाक महफिलें में जमी रहती थी जब यजीद को शराब की हरमत याद दिलाई जाती तो ये बदबخت कहता अगर दीन मुहम्मदी में शराब नोशी हराम है तो फिर मसीह ने मरियम के दीन पर पी लो ऐसा बग़ैरत था यजीद की बदबख्ती और शिकावत के लिए सबूत के लिए यही आमल काफ़ी थे जो मैंने अर्ज किया ना मगर इस बदबخت ने तीन ऐसे दिलसोज काम किए कि एक मुसलमान कहलवाने वाला इनका तस्वर भी नहीं कर सकता जब इन वाक्यात का तस्वर जहन में आता है तो दिल खून के आंसू होता है और कलेजा मुंह को आता है उनमें नंबर एक पर है शहादत इमाम हुसैन रजियाल्ला ये यजीद पलीद के दौर में यजीदी लश्कर ने नवासे रसूल जिगर गोशाए बतूल गुलशन रसूल के महकते फूल इमाम आली मक़ाम इमाम हुसैन रजी अल्लाह हो और आपके रुफ़ा रजी अल्लाह तुम पर लम सितम के पहाड़ तोड़े और नहायत बेदर्दी से मैदान करबला में शहीद कर दिया शोहदाय करबला के जिस्मों की बेशरुमती की इनके बेगोरो कफन मुकद्दस जिस्मों को घोड़ों की टापों से रोंदा हाँ अफसोस इसका दूसरा वाक यजीद ने मदीना शरफ़ों व तदीमन के मकीनों से जबरदस्ती बैत लेने के लिए एक लश्कर भेजा जिसने मदीना तोयबा में खून रेजी का ऐसा बाजार गर्म किया जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती यजीदी लश्कर ने मदीना तोयबा के मकीनों पर मो बरबरीत की इंतहा कर दी थी वहाँ के सात सौ नामवर क्रैशी अंसारी और महाजरीन के अलावा दस हज़ार आम लोगों को कत्ल आम किया इसने जिसमें आज़ाद गुलाम औरतें बच्चे सब शामिल थे यजीदी लश्कर ने सिर्फ कतल वारत गरी पर ही इक्तफा नहीं किया बल्कि वहां पर खूब लूट मार मचाई तीन दिन तक मदीना तोयबा व तदीमन में हर नाजायज काम इन ज़ालिमों ने किया था यजीदी लश्कर ने मस्जिद नबवी शरीफ की भी शदीद बेहरमदी की जिस मस्जिद में रसूल करीम सहाबा कराम के साथ नमाजें अदा फरमाईं इस पकीजा मस्जिद में घोड़े बांधे गए हुर्रा में मस्जिद नबवी में तीन दिन तक इकामत ना हुई नबी पाक सल्ला वसम की कब्र मुबारक से हल्की आवाज़ आती ये सुनकर जलील बुजुर्ग हैं सईद बिन मुसैब रजील्ला आप कहते मुझे नमाजों के औकात की पहचान हो जाती आप वहाँ मजजूब बन के बैठे रहते इसी तरह तीसरा मक्का मुआजमा पर भी इसने हमला किया और बैतल्ला पर संग बारी भी की रसूल में लूट मार और कत्ल वारत के बाद इन बदबकों ने हाबी रसूल सयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर जुबैरदील्ल्ला तारा को शहीद करने के लिए मक्का मुकरमा आजाद अल्लाशरफ़ व तजीमन का रुख किया इन संग दिलों ने यह भी ना सोचा कि इस हरम पाक की आज़मत कुरान पाक में हदीस पाक में बयान की गई हैं इंसान तो इंसान यहाँ के तो शजर और हजर की भी हिफाजत का हुक्म दिया गया है मगर जब दिल दुनिया के लालच में अंधा हो चुका हो और आँखों पर हिरस और हवस के पर्दे पड़े, पड़े हों तो फिर ना ख़ानदान रसूल का लिहाज रहता है ना हरमन तयबान का पास रहता है इन लोगों ने सईदा अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रजी अल्लाह तह को शहीद करने की मुकम्मल तैयारी की थी क्योंकि यही इनके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट थे चुनाचे इस बेहस बेहिस और बेअल लश्कर ने मक्का मुकरमा ज़्यादा शरफ वताजीमन का मुहासरा कर लिया एक माह से ज़ायद के इस मुहासरे से जब कामयाबी ना मिली तो इन बदबकतों ने बैतलह शरीफ पर मंजनीकों से संग बारी शुरू कर दी इस पत्थर यानी कि पत्थराओ के नतीजे में खाना काबा शरीफ में आग लग गई और इसके पर्दे जल गए काबा शरीफ की छत पर सईदा इसमाइल आल सलाम के फिदिये में जन्नत से भेजे गए दुम्बे के सींग महफूज थे वो मुतबरक सींग भी इस आग की नज़र हो गए अभी ये कभी अफ़ाल जारी ही थे कि यजीद पलीद की मौत की खबर आ गई अकबर जिस इकतदार की खातिर इस बद ने करबला में सितम की आंधियाँ चलाई, मदीना तय्यबा तो के मकीनों का खून अपने सर लिया बैतुल्ला की आजमत और हुरमत को पामाल किया वो इकतदार इसके लिए कुछ ज़्यादा ही नापायदार साबित हुआ और बदनसीब यजीद पलीद सिर्फ तीन बरस और छ माह खबास करके रबील हिजरी को मुल्क के इलाके उम्र में मर गया खूबसूरत नौजवान भी चल दिए दुनिया रोब रो दब दबा दुनिया में ही रह जाएगा जोर तेरा खाक में मिल जाएगा तेरी ताकत तेरा फन उहदा तेरा कुछ न काम आएगा सरमाया तेरा अल्लाह पाक हमें अहल बैद से महबत नसीब फरमाए और अहल बैत के जो दुश्मन हैं उनसे दुश्मनी ही रखने की तोफ़ी अता फ़रमाए अल्लाह पाक हमारा ख़ात्मा ईमान पर फरमाए हमें अहल बैत की महब्बत में मरना जीना नसीब फरमाए आमीन बिजा नबीमी सल्ह वसलम